तो दूसरी ओर असम से बाढ़ की भयानक तस्वीर सामने आई है। नलबाड़ी में पानी के तेज बहाव के बीच सेना के जवानों ने बड़े पैमाने पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया। ये तस्वीरें हम आप उस रेस्क्यू ऑपरेशन की दिखा रहे हैं। इस दौरान जवानों ने बाढ़ में फंसे लोगों को रस्सी के सहारे रेस्क्यू किया। इतना ही नहीं, गांव में फंसे लोगों को मोटर बोट के जरिए जवानों ने सुरक्षित ठिकानों पर पहुंचाया। असम के नलबाड़ी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर जवानों ने बाढ़ में फंसे लोगों को रस्सी के सहारे रेस्क्यू किया। छोटे छोटे बच्चों को जवानों ने अपनी पीठ पे उठाकर यहां से रेस्क्यू किया। जो बुजुर्ग लोग थे, जो चलने में असमर्थ थे, उनको सहारा दिया। असम के नलबाड़ी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। कुछ ऐसी तस्वीरें